Let's fight together. Fight together. Let's fight together. Together. रेड ब्लड तो हमने सुना ही है, ब्लैक ब्लड कहाँ से आएगा? क्या कह रहे हो? मैंने कहा रेड ब्लड देखा भी है, सुना भी है, ये ब्लैक ब्लड कहाँ से आया? ये पता नहीं कहाँ से आ गया भाई। कहाँ से आया भाई तू? सच में पता सही रकम पता नहीं है तुम। तो वो अक्सर कहते हैं ना, जलो मत काले हो जाओ। दिल जले हैं। अबे इवेंट पे जाना। हाँ, दूर वाले इवेंट में चल। आगे जाके चलो करना था यार। आखिरी उम्मीद में जाए। बाबा जी चल तो बहुत लेट कर दिया यार लैंडिंग आपने भाई। रियली रियली लेट। भाई भाई भाई। ये कुत्ती को बच्चों कौन से गन से मार के देख एक डाले। आखिरी उम्मीद में। मार्क करो, मार्क लगाओ, मैं फोन पे Watch out. गन नहीं है तो अब साल की गन मिल जाए ना। अबे मार करो किधर बंदे और मारे। I got supplies. Watch out. दूसरा मार्कर किधर है जो कवर दे रहा है? वो रहा मेरे के ऊपर है। I got supplies. आया बंदा भाई आ गया। Watch out.
अरे भाई की इसकी ना यार Awesome. एमो दे यार M4 की फिनिश हो गए। हाँ यही फिर में मेरे पास टेम्पो चाहिए ये। तुम्हें M4 चाहिए हमें M4 की एमो चाहिए। अरे यहाँ पे एक वो शॉप है इसके उन्होंने किसी के बच्चों ने हाँ पड़ी है मेरे ख्याल में तो शॉप है। इधर नहीं है शॉप इधर भी है लास्ट टाइम तो थी। मुझे तो लेते चलो। इसको भी ले लो यार किधर है कौन है नंबर 4 है इसको पकड़ लो। मेरे पास आओ, मुझे तो शायद दो। वो एक मिनट में ये तो है ना। एक मिनट में हम ऑटो निकाल लेने गए हैं बस। इधर है वो। क्यों भाई ये बंदा मैंने डाउन किया हुआ Watch था एक out. इधर। वो इस पत्थर के पीछे नॉक था। ये Watch बड़ा out. नॉक है, नॉक है, नॉक है। एक और बंदा है इसके पास। और है Awesome. इस पत्थर के पीछे एक और Marked a था। location. Thanks. मुझे मारा कौन? वो ड्रैगन पकड़ी यार मैं आ जाता हूँ। और क्या मत बोट है इधर। Help. रियल रियल ओए रियल है कुत्ता। Fall back ओए to इधर आ safe जाओ यार, zone. रिवाइव करो। इधर आओ, रिवाइव करो यार, मेरे पास Fall क्या back to लगता safe zone. है। Fall इधर आ back जाओ, to इधर आ जाओ, safe रिवाइव zone. करो यार। नंबर ओए नंबर कौन 2 सा गाड़ी पे? नंबर 2 आ जा Fall यार, back नंबर to 2 आ जा safe जल्दी। zone. नंबर 3 तू पीछे आ जा यार, Fall back to safe zone. जल्दी भाई, जल्दी जल्दी। चांस नहीं है मेरे पास। थैंक यू यार। Watch out. Thank you. चल मार के आते हैं इसको। आ जाओ, निकलो निकलो निकलो। नंबर 3 आ जाओ। इधर है बे
मेरे को नीचे नजर नहीं आई एक। Awesome. एक मिनट यार, मैं किट लगा लूं भाई, किट लगा लूं, 1 मिनट। आप भी लगा। बैठो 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 बैठो। मैं कह रहा मुझे भी हूँ उठाओ, मुझे उठाओ, मुझे उठाओ। नंबर 3 तो आ जाए। नंबर 3 आ जाएगा। वो गाड़ी पे ऐसे जाने दे उसको। Watch out. Watch out. मिड स्टोर में ये किधर मार कर था, उधर देख ले यार, इधर देख ले। Marked a location. कौन मार कर रही है? कोई है भी है खाली मार के आ रहा है नंबर। Marked a location. हाँ हाँ हाँ, बंदा है भाई, किसी बंदा है, मान लेते हैं उसको। एक और है। Help. Watch out. Awesome. ये नंबर ले गया हमारा। गलत हो गया भाई, गलत हो गया। Awesome. Awesome. ये गाड़ी आ गई, गाड़ी आ गई, ऊपर से गाड़ी आई है। Watch out. ब्लॉक हुआ। Good luck, mates. Nice. 3 नंबर पर चल अदर डे के उड़ता हूँ, मैं बताऊंगा किधर है बंदा। बंदा 3 लग। घर में बंदा है इसमें, किस घर में? मेरे पास। Watch out. साउंड आ गया था मुझे इसका। मैं साला इधर से कबूतर लेके आ रहा हूँ, इसने मेरे को हेलो हाय भी नहीं की। चलो ऊपर पहाड़। यार बोलता कि ऐसे किल मिलेगा तो बड़े बोट देखने तक बचे हैं, बोट। Victory belongs to us. भाई आखिर में बोट अलग आते हैं भाई। हर जोन में ना बोट आते हैं, हर जोन के हिसाब से बोट होते हैं। Victory belongs to us. उनसे पहले बंदे सारे फिनिश हो जाए तो